सिंपल टिक्का। ए बिल्ला देख, तेरी दीदी आई है, एक नई दीदी आई है। ए बिल्ला ज्यादा मोटा हो गया। नहीं मोटा कितना हो गया। अब तुम क्यों नहीं उठा रही है रे बिल्ला के जैसा? ये बोल रहे कहाँ मोटा हुआ मेरा बिल्ला। ले सूत गई और इसको सला सूत जाएगी, पूरा सूत जाएगा ये। चप्पल रख दो मुड़ने के ऊपर। मेरा भी तोता बहुत आलसी है। आलसी है ना, ये भी सूत जाता है। जब भी उसको सहलाएंगे तो सूत जाता है। ये भी उसी जैसा है। हाँ? ये भी उसी जैसा है। नीचे जरा पानी